अच्छा मुझे कुछ एनिमल्स की वॉइस करके बताओ। अच्छा मुझे आप ना डोमेस्टिक एनिमल की वॉइस करके बताओ। डोमेस्टिक एनिमल में पहले बताओ। में डॉगी है। डॉगी। ओके ठीक, डॉगी की वॉइस निकाल। पापा पापा पापा। गुड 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 गुड। अच्छा अब इसके बाद अच्छा मुझे कैटी की वॉइस कर। कैटी कैसा करती है? ओके गुड। और डॉगी हो गया, कैटी हो गया, अब मुझे काऊ की वॉइस बताओ। काऊ कैसे करती है? ऐसा करती है? आपने देखा है? आपने देखा है? कहाँ देखा आपने? टीवी में। ओके टीवी में देखा है। हाँ। ओके अच्छा मुझे अब आप ना मंकी की करके बताओ। मंकी कैसा करता है? ओके मंकी ऐसा करता है? ओके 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 गुड गुड वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा मंकी भी हो गया। अच्छा रैबिट रैबिट रैबिट। ओके गुड गुड वेरी। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कमेंट और लाइक कर देना। तब तक के लिए कल मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। कल हम डोमेस्टिक को वाइल्ड ऐसे चैलेंज करेंगे।